बांग्लादेश और भारत के बीच द्विपक्षीय संबंध लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। कार्यवाहक सरकार के मुख्य सलाहकार मोहम्मद यूनुस के भारत के 7 पूर्वोत्तर राज्य को लैंडलॉर्ड बताते हुए चीन को क्षेत्र में विस्तार करने का न्योता दिए जाने के बयान पर दोनों देशों के संबंध बदतर होने के आसार हैं। जी हां, आपने सही सुना। भारत सरकार ने यूनुस के बयान पर कड़ा विरोध दर्ज कराया है। यूनुस ने अपनी भारत विरोधी टिप्पणी चीन की और 4 दिनी यात्रा के दौरान राष्ट्रपति शी जिनपिंग सिंह के मुलाकात के दौरान की है। तो वहीं आपको बताना चले लखनऊ हैंड तुहिन चतुर्वेदी की खास रिपोर्ट। 7 states of India, eastern part of India, called Seven Sisters. They are landlocked country, landlocked region of India. They have no way to reach out to the ocean. We are the only guardian of the ocean for all this region. So this opens up a huge possibility. So this could be an extension of the Chinese economy. Build things, produce things, market things, bring things to China, bring it out to the whole rest of the world.